नाम हुआ? पुतुल देवी। जब घटना घटी तो उसमें आप क्या कर रही थी और कैसे ये पूरा हादसा आपको पता चला, तो क्या की उसके बाद? हम तो बहू बोली कि हम सफाई कर रहे हैं, आप थोड़ा इधर कर दीजिए। तो हम छोला बना रहे थे, तो छोला बना रहे तो सब ऊपर से हरहरा के सब उतरे, हल्ला गिरा था। बोले का गिरा था हो? तो हो गिरा था। तब हमारे बहू बोली ने मम्मी जी घर उधर वाला गिर रहा है, नीचे उतरिए। बोले भक इतना जल्दी घर गिरेगा कोनो? तो बोली कि हाँ सब भाग रहा है। तो हम का किए अथी किए, ऑफ किए, और उसके बाद हम भी नेटिए पहनले थे, गैस ऑफ किए भाग गए। गैस से बंद किए, अब बस नेटिए पहनले थे, भाई भाग गए नीचे। नीचे आके देखी तो क्या लगा? क्या लगा, भड़म भड़म आवाज कर रहा था। तो पूरा उधर पीछे से आवाज आ रहा था, अथी जो गिरा ना धूल उड़ रहा था उसमें से, पूरा चूना उना सब। तो हम लोग तो और दूर जाकर के बैठ गए। अब क्या करना है? अब आगे क्या प्लानिंग है? अब आगे क्या प्लानिंग है? अब क्वार्टर चाहिए हम लोग को रहने के लिए। नहीं तो यहीं रहेंगे तो यहीं रहेंगे, कहाँ रहेंगे? तो अब हम छोड़ने वाले नहीं है, यहीं है तो यहीं है। पास कुछ नहीं है, हम लोग जाएंगे कहाँ हम लोग? अच्छा, आपके बाल बच्चे बहू कहाँ गई? वो अगल बगल जो झोपड़ी है ना उसी में भेज दिए हैं। झोपड़ी? झोपड़ी में जान पहचान है थोड़ा सा। बोली चाची गिर गई तो कहाँ रहो? हम बोले कि यही जा रहो। तो लड़कन दूगो पोता है, एगो पोती है, बेटा है, पुतो है। तो वो लोग कहाँ जाएगा? बच्चा सब एगो गोदी में छोटा बच्चा है ना, शीत लग रहा था, बैठल थे बाहरवा में। तो उसको भी लेके आप लोग उतरे थे? हाँ फील्ड में। हाँ सब हमरा बहू तो टांग ली बचवा को ना, को दोनों बचवा को बोले भागो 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 भागो, सब भागे हम लोग। एगो हम हाथ पकड़े, एगो को हाथ पकड़ी। दिवाली कुछ दिन बाद दिवाली है, आप लोग तैयारी कर रही होंगी? हाँ दिवाली वही ना सफाई कर रही थी, घर घर का सफाई कर रही थी। हमको बोली मम्मी जी आप अथी बना दीजिए। तुमने चलो बना देते हैं, बच्चा लोग को भूख लग जाता है खाने के लिए, तो वही बना दिए। बोले कि अब रोटी बाद में बनेगा, तब तक में बना कर रहे हैं। सब पानी डालवे किए तो फिर ऑफ करके भाग गए। सब वैसे है, ये रखा हुआ है, दूध सब रखा हुआ है, अब सब फट जाएगा, गर्म भी नहीं किए हैं। हम बोले कुछ लाने के समय ये नहीं दिया। सबको वाला पहले जान बचाना है। दुख हो रहा है बहुत। हाँ बहुत दुख हो रहा है। देखिए दीपावली की सफाई कर रहे थे, देखिए दीपावली है, छठ पूजा है, वो सब कैसे होगा आप ही बताइए।